दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि मेरी गाय की डिलीवरी का टाइम आ चुका है और मेरी गाय डिलीवरी के लिए फुल तैयार है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरी गाय थोड़ा परेशान है। मैंने इसे कैल्शियम एस्ट्रोजेल का एक बोतल दे दिया है जिससे इसके अंदर एनर्जी भरपूर मात्रा में बनी रहे, जिससे काल्विंग करते वक्त किसी भी प्रकार की परेशानियों का सामना न करना पड़े। आप देख सकते हैं कि मेरी गाय ने अडर पूरी तरह से बना लिया है। दोस्तों जब आपकी गाय की काल्विंग हो तब आप एक बात का विशेष ध्यान रखें कि उसे ऐसी जगह बांधे जहां पर उसे कंफर्टेबल स्पेस मिले ताकि वह आराम से बच्चे को जन्म दे सके। दोस्तों जब आपकी गाय बच्चे को जन्म दे रही हो उस जगह पर आप शांति बनाए रखें ताकि वह अच्छे से नॉर्मली तरीके से बच्चे को जन्म दे सके। बाकी कल के वीडियो में देखते हैं कि मेरी गाय ने किसको जन्म दिया।